दोस्तों, रोहित शर्मा का एक बार फिर से बहुत ही हम्बल वाला नेचर देखने को मिला है। हाँ जी, जब उनकी एंट्री हो रही थी प्रैक्टिस मैच के लिए तो सारे ग्राउंड स्टाफ जो होते हैं वहां पर उनका बैग उठाने के लिए रेडी रहते हैं, लेकिन वो इतना सारा लगेज अपने आप से ही लेके जा रहे थे। उनके हाथ में एक ट्रॉली भी थी और एक बैग भी था, और बाकी सारे जो प्लेयर्स थे जैसे कि दिनेश कार्तिक, उनका जो बैग है वो कैरिंग वर्कर्स लेके जा रहे थे। यार, इतना बड़ा प्लेयर होने के बावजूद रोहित शर्मा और विराट कोहली ही काफी हम्बल आदमी है।